वेलकम टू फिलियर स्पाइन केयर। आज हमारे साथ हैं दलजीत कौर जी, जो कि उत्तराखंड से हैं और इनको पिछले 15 सालों से सर्वाइकल है, जिसकी वजह से इनको दोनों हाथों में दर्द आता है और गर्दन में भी दर्द है। साथ में इनको चक्कर भी आते हैं। अभी पहले हम इनका ट्रीटमेंट करेंगे और उसके बाद हम इनसे बातचीत करेंगे। चलिए आपको ट्रीटमेंट दिखाते हैं। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बैठिए। पहले रेगुलर दर्द हो रहा था आपको? हाँ जी। पहले रेगुलर दर्द हो रहा था इसमें? हाँ जी। हाँ जी। दोनों हाथों पर उठाओ, नीचे, ऊपर। पहले क्या दिक्कत होती है हाथ उठाने में?
तब होता है। दर्द और पूरी तरह से उठता पूरी तरह से उठता भी नहीं, मतलब जैसे मतलब बाल बाल बांध नहीं पा रहे थे ना। दिल नहीं करता कि मैं उसको कहूँ, थकी हारी होती है ना। अत्याचार हो रहे हैं। नहीं नहीं, अच्छा नहीं लगता ना। चलिए सांस मुँह खोलेंगे, बंद, आगे बस। बस इस जगह पे तो बिल्कुल मतलब ऐसा लगता है जैसे मैंने हाथ ही नहीं लगाया। अभी भी हाँ हाँ, अभी भी है। आप जरा रेडिंग में सीधे बारिश साइड। हाँ जी। आपको कुछ नहीं होगा। हमारी यही तो बारिश के साथ ही आ गई। मुँह खोलेंगे, बंद, फिर से हल्का सा खोल के रखेंगे, ढीला, बिल्कुल ढीला छोड़ेंगे, कुछ हुआ तो नहीं, फिर से ढीला छोड़ेंगे, मुँह खोलेंगे, बंद, फिर से ढीला छोड़ेंगे, ये आप कर लेना या करा लेना ना। हाँ जी। बाकी कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, जैसा कि आपने देखा कि इनका 15 साल पुराना सर्वाइकल बहुत कम टाइम में ठीक हो गया है। अगर आपको भी इस तरह की कोई प्रॉब्लम है सर्वाइकल, स्लिप डिस्क या बैक पेन को लेकर, तो आप हमारे पास विजिट कर सकते हैं। हम रेगुलर ट्रीटमेंट देते हैं जहाँ पर आपको कोई सर्जरी या कोई इंजेक्शन वगैरह आपको नहीं दिया जाता है। 100% सेफ़, और इसमें किसी भी तरह का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है।